ये ग्लोरी के अंदर फॉल्ट आ रहा है कि ये मिस फायर करती है, और अक्सर हमारे पास जो ग्लोरियां आती हैं ज्यादातर जो देखने में आया कि उनके प्लग डैमेज हो जाते हैं। मैंने इस गाड़ी को जब चेक किया एंडोस्कोपिक कैमरा लगा के, इससे पहले भी मैंने 2-3 गाड़ियों के किए हैं इंजन जिनमें एंडोस्कोपिक कैमरा लगा के पहले चेक किया तो उनके अंदर से पिस्टन टूटे हुए थे, लेकिन इस गाड़ी के पिस्टन अंदर से ठीक है, टूटे नहीं हुए। इसी तरह नंबर 2, 3, 4 सिलेंडर सब में मैंने चेक कर लिया, अंदर से वॉल भी आपको चेक करवाता हूँ जी। देखने में बिल्कुल ठीक आ रही है, रेड नज़र आ रहे हैं वॉल। दूसरी साइड पे करें जी, घुमाएँ। ये वॉल अंदर से ये देखें रेड है, दूसरी साइड चेक करवाएँ जी। ये देखें ये भी ठीक है, और आगे चलें, और आगे चलें, थोड़ा-सा और। ये अंदर से क्या गाड़ी को इसके अंदर इंजन के कोई फॉल्ट नहीं है, लेकिन इस गाड़ी के प्लग के अंदर फॉल्ट है। ये इस गाड़ी के प्लग यहाँ से डैमेज हैं, यहाँ से देखें मिस फायर कर रहे हैं, ठीक है? ये आपको प्लग नज़र आ रहा होगा मिस फायर करता हुआ, और ये प्लग 3 ठीक है। अभी हमने क्या करना है, इस गाड़ी के प्लग चेंज करने हैं और गाड़ी के अंदर जो आने वाला मिस फायर का कोड है और मिस फायरिंग है वो खत्म हो जाएगी, वो गाड़ी इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगी। अल शिव ऑटो केयर EFI इलेक्शन इनकार है। अल्लाह हाफ़िज़।